दोस्तों, क्या आपने अभी रिसेंटली कोई सैमसंग का फ्लैगशिप स्मार्टफोन खरीदा है? S23, S23 FE या S24? तो यहाँ पे देख सकते हो, ये मेरे पास S24 है और ये मेरे दोस्त का है। एंड मैंने भी रिसेंटली S23 परचेस किया था और मेरे ग्रुप में एक और मेरी फ्रेंड है, एक उसके पास S23 FE है। तो इसके लिए कौन सा चार्जिंग का एडेप्टर आपको परचेस करना चाहिए? तो ऑब्वियसली जो सैमसंग प्रोवाइड करता है 25 वाट वाला चार्जिंग का एडेप्टर, जो कि अराउंड 1000 रुपये के आसपास आता है, उसका पहला प्रेफरेंस मैं देता हूँ। तो यूजुअली अगर आपके पास एडेप्टर नहीं है और आपको नया परचेस करना ही है, तो आपको डेफिनेटली सैमसंग का जो ऑफिशियल एडेप्टर है 25 वाट का, जो मैं आपको दिखा रहा हूँ, देख सकते हो कुछ इस तरीके का आपको देखने को मिलता है। इसमें भी आपको वाइट और ब्लैक कलर मिल जाता है। एंड लगभग ये आपको चार्जिंग की स्पीड अराउंड 1 घंटा 20 मिनट के आजू बाजू में ये फुल चार्ज करता है। तो ये जो एडेप्टर है दोस्तों, ये 100% रिकमेंडेशन है। अगर आपके पास नया एडेप्टर खरीदना है तो ये वाला ही एडेप्टर आप खरीदो। लेकिन अगर आपके घर पे ऑलरेडी कोई टाइप सी वाला एडेप्टर, जैसे एप्पल वगैरह आपका भाई वगैरह के पास है या किसी के पास है, आप ऑलरेडी एक एप्पल यूज़र हो, आपके पास एक एडेप्टर है टाइप सी वाला, तो डेफिनेटली आप वो एडेप्टर भी यूज़ कर सकते हो। तो यूजुअली जो एप्पल का एडेप्टर आता है, जो लोग नॉर्मली परचेस करते हैं आईफोन 15, 16 प्लस वगैरह के लिए, वो 20 वाट वाला एडेप्टर रहता है, जो कि अराउंड 1200-1300 रुपये के आजू बाजू आ जाता है। तो मेरे भाई का आईफोन 14 प्लस है, तो वो वाला एडेप्टर मैं यूज़ करता हूँ। तो वो भी करता हूँ, उससे भी कोई इशू नहीं होता है और आजू बाजू 1.5 घंटे के अंदर चार्ज हो जाता है। और यहाँ तक कि आप एक रेप्यूटेड ब्रांड का कोई एडेप्टर यूज़ करते हैं, जैसे कि ये मेरा MI का गेमिंग फ़ोन का एडेप्टर है 67 वाट वाला। इसमें भी 25 वाट का मैक्सिमम उसको चार्जिंग का सपोर्ट मिल जाता है। इसको भी मैं यूज़ कर लेता हूँ। पुराना है तो ये भी यूज़ कर सकता हूँ, नया लेते तो सैमसंग का लो। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब प्रेस द बेल आइकन। फाइनली थैंक्स फॉर वॉचिंग।